छोड़ दे तो। हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे, अच्छे रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। तो आज का ब्लॉग में श्रेयांश आज स्कूल जाने वाला है और स्कूल में गाइस पूरा पप्पट हो गया। ऐसा स्नेक निकला, क्या बताऊँ। चल ए पढ़ाई, चल। श्रेयांश अभी स्कूल जा रहा है। अब गाड़ी से स्कूल पहुंचेंगे बेटा। चल चल। चल मु हाँ हाँ चलो चलो इसे रसो। फोटो उठे ये दिशा वेट मशीन से मशीन उल्टा ना ठिया थर वेट बाहरी जी कौन बेकार टिकुल दादारो काली राति नहीं 9टा बेले टिकुल पंडा जेडी जो एपोलो ये हेलो कटक भुवनेश्वर आरो फुल के छपा लो ओ मो आगे नहीं से स्कूल जाऊ जी रा फोटो उठे दे गुडी चमन ये बारी आसो आकु पळे श्रेयांश आशा भी ठिया हो गला समरे ठिया हो मुंड उठी हां जाओ से ठिया हो ठिया हो जाओ आसो तू मिथुन उठे दाओ आसो ना मिथुन दे भलो दी तीनटा फोटो उठे हां एड़ा बहुत भयंकर। इसका विष बहुत है। इस सांप का विष बहुत बाबा। इसका विष डॉक्टर भी हटा के ए तुम्हें रखी छ ना कि धरबा पे? इसका विष बहुत है। देख तो बोतल बेकटा धरो, बेकटा धरो। वो बोतल एक नहीं, डब्बा एक लेकिन हैं डब्बा एक लेकिन दे ला डब्बा ला बोतल सब ला ना तो हैं बोतल सब ला हां बड़ा बिछा से ये सब बड़ा बड़ा सांप सब पकड़ पकड़ के ना उसका सोल सब खा गए। 2-4 तो काना करते स्क्रू ड्राइवर मार दे, स्क्रू ड्राइवर बोतल में मार दे। हाँ छोटा छोटा काना करेगा वीडियो करे जो तो भीतर भैंस और मैं फोन कर करो चलो तुम्हारा भासी गला भाग्य काना करियो क्या लांजरे मारो अच्छी मारो नहीं होता मारो ना पायखाना को रोड में ओहो तो जंतु रोड हैं श्रेयांश